लालच बुरी बला है। एक समय की बात है, एक कुत्ता बहुत भूखा था। वह जंगल में खाने की तलाश में घूम रहा था। कुछ देर बाद उसे एक हड्डी मिली। उसने जल्दी से हड्डी को मुंह में पकड़ा और खुशी खुशी जंगल से निकलकर नदी के किनारे पहुंचा। नदी के किनारे पहुंचकर कुत्ते ने पानी में अपनी परछाई देखी। उसे लगा कि पानी में एक और कुत्ता है जिसके मुंह में भी हड्डी है। लालच में आकर उसने सोचा कि अगर मैं उस कुत्ते की हड्डी भी ले लूं तो मेरे पास 2 हड्डियां हो जाएंगी। यह सोचकर कुत्ते ने भौंकना शुरू कर दिया ताकि वह दूसरे कुत्ते को डरा सके, लेकिन जैसे ही उसने भौंकने के लिए मुंह खोला, उसकी हड्डी नदी में गिर गई और बह गई। कुत्ता बहुत पछतावे के साथ नदी के किनारे बैठ गया और उसे समझ में आ गया कि लालच बुरी बला है। नैतिक शिक्षा: लालच हमेशा नुकसान का कारण बनती है।